बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खुशामदीद कहता हूँ मैं आपको अपने चैनल पर। नाजरीन, सर्दियों का मौसम है, इसमें खांसी जो है इंसान को बहुत तंग करती है। अगर आप काली खांसी का शिकार हैं और इसको दूर करना चाहते हैं तो इसके लिए अजवाइन ले लें, इसको पानी में भिगो कर रख दें और फिर सुबह निथार कर इसका ये पानी जो होगा ये 3 तोला पानी 5 दिन तक सुबह और शाम के वक्त पीने से इंशाअल्लाह काली खांसी दूर हो जाएगी और आप मुकम्मल सेहत याब हो जाएंगे। नाजरीन, वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया।